लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। कौन है ये? सारी आरामी का पिला पुलिस का मुखबिर है। लकड़ी काटने वाले के बेस में हमारे इलाके में घूम रहा था। मैंने इस साले को पकड़ा और यहाँ ले आया। तुमने यहाँ के बारे में क्या क्या जान लिया है ये मैं तुमसे नहीं पूछूंगा, क्योंकि तुम यहाँ से वापस नहीं जाओगे। अब मैं तुमसे जो पूछूं सिर्फ उसका जवाब दो। पुलिस बटालियन के कितने कितने लोग कहां कहां तैनात हैं? इस पिस्तौल में 6 की जगह 5 गोलियां हैं। नहीं, मुझे मत मारो, बताता हूं। करीब 100 पुलिस के साथ कमिश्नर साहब जंगल में पांव डाले हुए हैं। बाकी लोग सब होशियार रहना। तुम पीछे आने वाली पुलिस को संभालो, मैं जंगल जाऊंगा। रवि, तुम वहां मत जाओ, किसी और को भेज दो। क्यों? मुझे डर लग रहा है। मछली को जाल में पकड़ा जा सकता है, मगर बिजली को नहीं। नहीं रविशंकर, प्लीज रुक जाओ। दूसरे मरते मर जाएं, लेकिन मुझे नहीं मरना चाहिए। यही कहना चाहती हो ना तुम? मेरी जान की इतनी परवाह क्यों है तुम्हें? क्योंकि तुम मेरी जान हो। मैं तुमसे प्यार करती हूँ रवि। आई लव यू। लव, ये शैतान के नाम से भी गिरा हुआ नाम है। प्यार दिल से आने वाला एक पैगाम है, और मेरे पास दिल नहीं है, क्योंकि एक संदिल ने इस दिल को जलाकर राख कर दिया है। सिर्फ तुमसे ही नहीं, दुनिया की हर लड़की से मैं नफरत करता हूं। हकारत है मुझे। ए बूढ़े, इधर आओ। कौन हो तुम? लगता है नए नए आए हो, इसलिए ऐसा अजीब सवाल किया है। अजी साहब, इन पेड़ों से पूछिए, इनकी एक एक पत्ती से पूछिए, इस जंगल के एक एक तिनके से पूछिए। मौला की कसम, मेरा नाम शेर खान बताएंगे आपको। तुम यहाँ क्या करते हो? अजी साहब, लकड़ियां काटता हूँ, फिर शहर में ले जाकर बेचता हूँ, यही मेरा काम है। आप लोग यहाँ क्यों आए हैं? हमें खबर मिली है कि यहाँ किसी गांव में खतरनाक मुजरिम रहते हैं। तुम्हें मालूम है वो कहाँ रहते हैं? हम उन्हें पकड़ने आए हैं। अजी साहब, अरे अरे वो बड़े खतरनाक लोग हैं, आप उन्हें नहीं पकड़ पाएंगे। क्यों नहीं पकड़ पाएंगे? क्या इतना मुश्किल काम है ये? मुश्किल नहीं, मौला की कसम, नामुमकिन है। ए बूढ़े, क्या बात कर रहे हो? देखिए साहब, उनके पकड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है। आप में से सबसे ज्यादा जो हिम्मत वाला हो वो अकेला जाए, उनके छुपे हुए ठिकानों का पता लगाए, फिर पूरी फौज के साथ उन पर धावा बोल दे। इस तरह भीड़ में जाएंगे तो उन्हें नहीं पकड़ पाएंगे साहब। तुम रास्ता दिखा सकते हो? मैं चलने के लिए तैयार हूं। जरूर। इंस्पेक्टर चौहान। यस सर। आप लोग यहीं मेरा इंतजार कीजिए। ओके सर। चलो। तुम इतनी दूर ले आए हो, आखिर वो लोग हैं कहां? उस गिरोह में से अगर एक को देखना चाहते हैं तो यहीं देख सकते हैं। सारे गिरोह को देखना है तो थोड़ी दूर और चलना पड़ेगा। उस गिरोह में से एक यहाँ है, मगर कहां है? यहाँ। कमिश्नर साहब, मैं आपसे इस रूप में मिलूंगा ये आपने कभी सोचा नहीं होगा। रविशंकर, मुझे इतना बेवकूफ मत समझो। तुम्हारी असलियत तो मैं पहले ही जान गया था। तुम्हारा सहारा लेकर अब तुम्हारे गिरोह तक पहुंचकर मैं उनका नामो निशान मिटा दूंगा।
किसने गोली चलाई तुम लोगों में से? यू फूल, क्यों गोली चलाई तुमने? हम लोग आपस में फैसला कर रहे थे, तुम्हें बीच में आने के लिए किसने कहा? अगर तुम्हारी गोली लगने से वो गिर गया है तो इसमें मेरी जीत नहीं, मेरी हार है। कम ऑन, गेट लॉस्ट एंड फाइंड हिम। जाओ जल्दी आओ मेरे पीछे। कम ऑन, हरी अप। रवि, होश में हो रवि? रवि, गोली तो मैंने निकाल ली है, मगर जहर सारे शरीर में फैल गया है। रवि को फौरन अस्पताल ले जाना होगा, वरना इसका बचना नामुमकिन है। नहीं नैना, तुम नहीं जानती, पुलिस जंगल के चप्पे चप्पे में रवि को तलाश कर रही है। इस वक्त इसे बाहर ले जाना खतरे से खाली नहीं। और अगर ये यहीं रहा तो इसकी जिंदगी का खतरा और भी बढ़ जाएगा। सिर्फ एक ही रास्ता है, हो सके तो ये इंजेक्शन ले आओ, मगर ये किसी आम दवा की दुकान पर नहीं मिलेगा, सिर्फ सरकारी अस्पताल में मिलेगा। मगर वहां भी पुलिस को शक होने का डर है, मगर क्या करें, वक्त बहुत कम है। तुम रवि का ख्याल रखना। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आपको भी जॉगिंग का शौक है? जी, अपने गांव में तालाब के 4-5 चक्कर लगाता था, वहीं से शौक पैदा हो गया। सवेरे सवेरे जॉगिंग करना सेहत के लिए बहुत अच्छा है। अब सिर्फ सेहत ही नहीं, इससे दिल को राहत मिलती है, खुशी मिलती है। आप हर सुबह आया करेंगे? ऐसी खुशी मिलने के बाद कौन नहीं आएगा। भविष्य के बारे में आपने क्या सोचा है? जी वो शुरुआत तो अच्छी है, अंजाम भी अच्छा होगा। थैंक यू। थैंक यू पत्थर जी, हमेशा रास्ते में ऐसे ही पड़े रहिएगा। हाँ। रविशंकर, मिस्टर रविशंकर, मिस्टर रविशंकर, क्या हुआ? आप जॉगिंग के लिए नहीं आएंगे? बात यह है कि रात भर तेज बुखार रहा, बुखार में मैं सड़ता रहा, पैरों में, हाथों में, जोड़ों में बहुत दर्द होता है। ओह नो, जरा देखूं तो। जबान दिखाइए। ओके ओके, जस्ट अ मोमेंट। अरे रविशंकर, नैना ने तेरे हाथों को छू लिया, तेरे माथे को छू लिया, अब ऐसी कोई तरकीब निकाल तेरे दिल को छू ले। लगता है आबो हवा की तब्दीली से आपकी तबीयत खराब हो गई। आप ये टैबलेट इस्तेमाल कीजिए, ठीक है? मैं यहाँ रख देती हूँ। जरा वो दर्द वाला हाथ दिखाइए। अरे, पहले तो आपने बायां हाथ दिखाया था ना? बोला था। कभी कभी दाएं हाथ में भी दर्द होता है। आप सच सच बताइए कि आपको बीमारी है क्या? रातों की नींद हराम हो गई है, दिन का चैन उड़ गया है, जवानी तिल मिला रही है, आंखों में सपने डोल रहे हैं, दिल में कुछ हलचल सी पैदा हो गई है। जरा देखिए, देखिए ना। आपकी बीमारी का इलाज दवा से नहीं हो सकता। आपको तो गैरेज भेजना पड़ेगा जहाँ कारों की मरम्मत होती है। आपके बदन के एक एक पुर्जे की वेल्डिंग करनी पड़ेगी।
लेकिन मैं पूछती हूँ कि ये सब नाटक किसके लिए? ये जानने के लिए सवाल पूछना जरूरी है। मैं बंबई आई हूँ डॉक्टरी करने के लिए, प्रेम करने के लिए नहीं। इतिहास गवाह है कि हर कामयाब इंसान के पीछे एक औरत का हाथ है। मैं भी एक कामयाब गायक बनना चाहता हूँ और इसीलिए चाहता हूँ कि आप मेरा हाथ बने। Shut up! आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मेरे प्यार को ग्रीन सिग्नल कब देंगी? आपके सवाल का जवाब मैं नहीं दे सकती, वक्त ही देगा। जवाब तो आप ही को देना पड़ेगा और जब तक जवाब नहीं मिलेगा तब तक मैं यूं करता रहूंगा। फिर भी जवाब नहीं मिला तो मैं एक टांग पर खड़ा हो जाऊंगा। तुम चाहे एक टांग पर खड़े रहो या आधी टांग पर, तुम चाहे जिंदगी भर ऐसे खड़े रहो, मुझे कोई परवाह नहीं। ठीक है, फिर मैं भी आपको दिखा दूंगा कि मेरा प्यार कितना सच्चा और पवित्र है, मेरे इरादे कितने मजबूत हैं। जब तक आपका ये पत्थर दिल पिघला ना दूं, ये प्रेम तपस्या जारी रहेगी। बेस्ट ऑफ लक। जय प्यार।